Welcome guys, my name is Pranshi Verma. Today's topic is binary search algorithm in data structure and design and analysis of algorithm. Okay, guys, binary search is very important topic in data structure as well as in algorithm. Okay, so now let's begin the session. Firstly, let's see what is search. Okay, I give you a rough idea what is search. Search is a utility that enables its user to find documents, files, media, or any other type of data held inside a database. Search basically एक technique है जो एक user को enable करती है, allow करती है different types of documents, files, media and other types of files को एक particular database में search करने की, find करने की, okay? Search works on the simple principle of matching the criteria with the records and displaying it to the user. Search technique एक simple principle पर work करती है, जो basically आप अपनी real life में follow भी करते हैं. Means, आप एक particular data जो आपको fetch करना है, search करना है, आप उसको match करते हैं आप अपने अपने complete database से, okay? And उसके according आप अपना data search करके access कर लेते हैं, okay? In this way, the most basic search function works. Okay, now come to the topic. What is binary search? Binary search is an advanced type of search algorithm that finds and fetches data from a sorted list of items. Okay, binary search एक advanced search algorithm है guys, जिसकी help से आप firstly data find करते हैं and उसको fetch कर लेते हैं. ओके, बट यहाँ पर एक प्री कंडीशन है बाइनरी सर्च के लिए, एंड वो है बाइनरी सर्च अप्लाई करने के लिए आपका जो लिस्ट है, आपका एरे है, पर्टिकुलर डेटाबेस है, वो एक शॉर्टेड मैनर में होना चाहिए. मींस मे बी इन असेंडिंग ऑर्डर, मे बी इन डिसेंडिंग ऑर्डर. ओके, बाइनरी सर्च कोर वर्किंग प्रिंसिपल इन्वॉल्व्स डिवाइडिंग द डेटा इन द लिस्ट टू हाफ अंटिल द रिक्वायर्ड वैल्यू इज लोकेटेड and display it to the user in the search result. इसी session में हम एक example discuss करेंगे जिससे आपको binary search किस तरह work करता है वो clear हो जाएगा, crystal clear हो जाएगा. Okay, search firstly start with the middle element and your array should be sorted. After checking your array should be sorted or not, क्या करते हैं आप middle element find करते हैं किस तरह, with the help of formula lower index plus upper index divided by 2 of an array. Okay, इस formula से हम middle element find करते हैं. उसके बाद if the target value is the middle element of the array, target value is what? जो particular value आपको find करनी है in a particular list, in a particular array. Okay, then if the target value is equal to the middle element of the array, then returns the index of the middle value. अगर आपका target value middle element से match करता है, equal है, तो आप वहीं से return कर लेंगे and जो particular index पर आपका middle element available है, उस particular index की location को आप print करा लेंगे, okay? इस तरह आपको आपका particular searching item target value जो है मिल जाएगा, okay? In this case, next step is if middle element is not equal to target value. So what we will do? In this case, if the target value is greater than the number of the middle index, अगर आपका target value greater है आपके middle index की value से, तो क्या करेंगे आप? Then pick the elements of the right of the middle index. Means आपके particular array की जो upper values होंगी, आप उसको pick करेंगे, okay? And then start with step 1. And फिर से आप further processing start कर देंगे. Means फिर से आप middle element search करेंगे. But किस array में? Only on upper index की values में. Okay? In this, next step is, if the target value is less than the number in the middle index. अगर आपका target value middle index से less है, कम है, तो क्या करेंगे आप? Then pick the element to the left of the middle index. Means lower index के जितने भी values हैं आप उसको pick करेंगे and फिर से step 1 start कर देंगे. Means फिर से आप इस particular array में क्या search करेंगे? Mid element. Okay? इसी तरह आपकी processing recursively होती रहेगी in the binary search
एंड एट लास्ट आपको आपका टारगेट वैल्यू आप फाइंड कर लेंगे. ओके, हियर व्हेन ए मैच इज फाउंड रिटर्न द इंडेक्स ऑफ द एलिमेंट मैच्ड. जैसे ही आपका टारगेट वैल्यू का इंडेक्स मैच होगा सो आप पर्टिकुलर वैल्यू को प्रिंट करा लेंगे. ओके, रिटर्न द इंडेक्स ऑफ द एलिमेंट मैच्ड, जो पर्टिकुलर इंडेक्स मैच होगा आप उसकी वैल्यू विद इंडेक्स लोकेशन आप रिटर्न करा लेंगे एंड आपका प्रोग्राम कंप्लीट हो जाएगा, आपको आपकी टारगेट वैल्यू मिल जाएगी. इफ नो मैच इज फाउंड देन रिटर्न -1. अगर आपका मैच पर्टिकुलर लिस्ट में फाइंड ही नहीं हो रहा है तो आप क्या करेंगे, -1 रिटर्न करा लेंगे. ओके, सो दिस इज द इम्प्लीमेंटेशन पार्ट ऑफ बाइनरी सर्च. अब हम इसको और अच्छे से क्लियर करने की कोशिश करते हैं विद द हेल्प ऑफ एन एग्जाम्पल. ओके, सो नाउ लेट्स मूव टू हाउ बाइनरी सर्च वर्क्स. हियर इन दिस वी आर टेकिंग एन एरे फ्रॉम इंडेक्स 0 टू इंडेक्स 9. हियर योर लोअर इंडेक्स इज 0 एंड अपर इंडेक्स इज 9. ओके गाइस, तो मैंने आपको बताया फर्स्टली हम चेक करेंगे आपका एरे शॉर्टेड है या नहीं है. तो चलिए चेक करते हैं एरे शॉर्टेड है या नहीं. सो हियर 10, 14, 19, 26, 27, 31, 33, 35, 42, 44. एरे शुड बी शॉर्टेड मींस आप बाइनरी सर्च अप्लाई कर सकते हैं इस एरे पर. तो यहाँ पर हम एक टारगेट वैल्यू लेकर चलते हैं, दिस इज 31. ओके, सो सर्चिंग एलिमेंट इन दिस एंड टारगेटिंग वैल्यू जो हमें सर्च करनी है वो है 31. यहाँ पर मैं मेंशन कर देती हूँ दिस इज 31. हाउ टू फाइंड दिस वैल्यू इन दिस एरे. सो हम फर्स्टली अपना फर्स्ट स्टेप अप्लाई करेंगे, चेक हमने कर ही लिया है एरे शॉर्टेड है. अब हम क्या फाइंड करेंगे, मिड वैल्यू यहाँ पर फाइंड करेंगे. किसकी हेल्प से, विद द हेल्प ऑफ लोअर इंडेक्स प्लस हायर इंडेक्स डिवाइडेड बाय 2. हियर योर लोअर इंडेक्स इज 0 एंड योर हायर इंडेक्स इज 9, इट्स डिवाइडेड बाय 2. 9 प्लस 0 डिवाइडेड बाय 2 इट्स लीड टू बी 4.5. बट हियर वी कंसिडर ओनली फ्लोर वैल्यू मीन्स 4. ओके, सो वॉट इज द वैल्यू ऑफ लोकेशन 4 इन दिस एरे इज 27. यहाँ पर आप चेक कीजिए दिस इज 27. इट मीन्स इट्स योर मिड वैल्यू. इसके बाद आप क्या कंपेरिजन करेंगे, आप चेक करेंगे आपका मिडिल वैल्यू आपके टारगेट वैल्यू के साथ मैच हो रहा है या नहीं. 27 इज इक्वल टू 31? नो. अब हम ग्रेटर देन एंड लेस देन चेक करेंगे. 27 इज लेस देन अवर टारगेटेड वैल्यू, दिस इज 31. ओके, सो यहाँ से हमें क्या क्लियर होता है गाइस, जो हमारा पर्टिकुलर आइटम हमें सर्च करना है इज 31. ये ग्रेटर है आपकी मिड वैल्यू से. तो यहाँ पर हम लोअर इंडेक्स की वैल्यूज को जस्ट छोड़ देंगे बिकॉज जो पर्टिकुलर आइटम हमें फाइंड करना है वो ग्रेटर है, दिस इज 31 एंड 27 इज लेस देन 31. ओके, क्या करेंगे हम. सो गाइज, अब हम लेफ्ट साइड ऑफ एरे जस्ट छोड़ देंगे बिकॉज लेफ्ट साइड ऑफ एरे में हमारा एलिमेंट प्रेजेंट ही नहीं है. हम फिर से स्टेप वन अप्लाई करेंगे ऑन राइट साइड ऑफ द एरे. ओके, दिस इज राइट साइड, दिस इज लेफ्ट साइड. सो लेफ्ट साइड हमें छोड़ देना है बिकॉज यहाँ पर एरे प्रेजेंट नहीं है. राइट साइड अब हम चूज करेंगे एंड यहाँ पर फिर से स्टेप वन अप्लाई करेंगे. ओके, नाउ योर न्यू एरे इंडेक्स इज 5 टू इंडेक्स 9. नाउ वी कैलकुलेट द न्यू मिड वैल्यू ऑफ दिस एरे, दिस इज 5 प्लस 9 इज डिवाइडेड बाय 2. ओके, इट्स इक्वल टू 7. ओके, सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ लोकेशन 7, दिस इज 35. ओके, नाउ अब हम कंपैरिजन करते हैं 35 का अपनी टारगेटेड वैल्यू से. हमारी टारगेट वैल्यू है 31, सो 35 इज ग्रेटर देन 31. सो यहाँ से हमें क्या क्लियर होता है कि अब जो हमारा न्यू एरे हम चूज करेंगे नेक्स्ट आइट्रेशन के लिए वो लेफ्ट साइड ऑफ द एरे होगा बिकॉज 31 इज लेस देन 35. टारगेटेड वैल्यू इज लेस देन मिड वैल्यू. ओके, सो गाइस जो अब हमारा एरे होगा वो होगा दिस वन, जो यहाँ पर आपको शो हो रहा है दिस इज. यहाँ पर हम फिर से स्टेप वन अप्लाई करेंगे एंड मिड वैल्यू फाइंड करेंगे. सो
5 plus 6 divided by 2 is equal to 5. So here this is 31. आपको जो नेक्स्ट मिड वैल्यू मिलेगी वो होगी लोकेशन 5 की, दिस इज 31. ओके, सो अब हम मैच करेंगे मिड वैल्यू को, दिस इज 31, किससे? टारगेटेड वैल्यू से, एंड इट्स इक्वल टू टारगेटेड वैल्यू. यहाँ पर क्या होगा, जस्ट आपका ये लोकेशन ऑफ 5, यहाँ पर लोकेशन है एरे की 5, ये आपको प्रिंट हो जाएगा. एंड इस तरह से आपका जो टारगेटेड वैल्यू है आप सर्च कर पाएंगे विद द हेल्प ऑफ बाइनरी सर्च. ओके गाइस, सो यहाँ पर हमने क्या देखा, यहाँ पर हमने देखा कि एरे को जब हमने डिवाइड कर दिया तो बहुत ज़्यादा मेमोरी स्पेस हमारा बच गया, बिकॉज हमने इतना 0 to 4 के एलिमेंट्स पर कुछ ऑपरेशन ही परफॉर्म नहीं किया, कुछ आइटरेशन ही परफॉर्म नहीं किया. सो इस तरह से आप बाइनरी सर्च की हेल्प से बहुत ईजीली आइटम फाइंड कर सकते हैं. बाइनरी सर्च इज़ ए वेरी इफिशियंट एल्गोरिथम, एंड जस्ट यहाँ पर जो आपकी प्री कंडीशन है बाइनरी सर्च के लिए वो है आपका एरे एक शॉर्टेड मैनर में होना चाहिए, उसके बाद आप इजीली बाइनरी सर्च अप्लाई कर सकते हैं. ओके गाइस, सो यहाँ पर हमने देखा बाइनरी सर्च किस तरह वर्क करता है, बाइनरी सर्च के स्टेप्स क्या हैं जो हमें फॉलो करने होते हैं बाइनरी सर्च अप्लाई करने के लिए. आई होप अ बाइनरी सर्च आप किसी भी लैंग्वेज में इजीली इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं, मे बी इन जावा, मे बी इन सी, इट्स अप टू यू. ओके गाइस, so now let's wind up the session, see you in the next session. If you like the video, please hit the like button and make sure to subscribe to my channel for more updates. Thank you.